कराची एयरपोर्ट के करीब आयल टैंकर में धमाके से 2 अफराद हलाक और 10 जख्मी। कराची के बैन अल-अक़वामी हवाई अड्डे के करीब खुदकश हमले में 2 चीनी शहरी हलाक और 1 जख्मी हो गया। बलूच लिबरेशन आर्मी के अलहदगी पसंद ग्रुप ने एक बयान में जिम्मेदारी कबूल करते हुए कहा कि यह धमाकी एक काफिले को निशाना बनाया गया खुदकश हमला था। चीनी इंजीनियर्स और सरमायाकार जनाह इंटरनेशनल एयरपोर्ट से रवाना हुए।